आज मैं अपनी घर की खिड़की खोलता हूँ और नीचे देखता हूँ ये क्या भाई, यहाँ पे कुछ लड़के गाड़ी लेके खेल रहे हैं। तो फिर क्या हम भी इन बच्चों के पास जाते हैं और गाड़ी को अच्छे से देखते हैं। तभी देखने के बाद मैं कहता हूँ मैं चलाता हूँ, लेकिन ये गाड़ी तो खराब है। अब भाई क्या करे। लाइक करो, सब्सक्राइब करो। देखो गाइस ये गाड़ी है। ओ अच्छा, तो उससे मेरा क्या फायदा। कितनी अच्छी है ना।